नमस्ते दोस्तों, क्या हालचाल आप सभी के। मेरा नाम है राहुल। आज की इस वीडियो में आप सामने जेब्रानिक वायरलेस ब्लूटूथ कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूं। तो आइए बिना किसी देरी के उसे ओपन कर लेते हैं। फर्स्ट आपको इसमें कीबोर्ड मिलता है। सेकंड आपको इसमें टाइप ए टू टाइप सी केबल मिलता है। उसके बाद आपको इसमें क्विक कार्ड मिलता है, जिसकी हेल्प से आप इस क्यूआर कोड स्कैन करके कीबोर्ड की यूजर मैनुअल को जेब्रानिक की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है, तो इन सबको करते हैं साइड में। अब आते हैं कीबोर्ड पे। ये है जेब्रानिक कीबोर्ड, जिसका मॉडल नंबर है JK5001MW। बात करते हैं इसके फीचर्स की। कंपनी ने हमें क्या क्या फीचर्स प्रोवाइड किए हैं। तो पहला फीचर इसमें आपको ब्लूटूथ 5.0 वर्जन के साथ आता है। दूसरा इसमें आपको है फीचर्स, इसमें आपको बिल्ट इन रिचार्जेबल बैटरी मिलती है। तीसरा फीचर आपको इसमें यहाँ पर आपको ऑन ऑफ का स्विच है। यहाँ पे आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है, जिसकी मदद से आप अपने कीबोर्ड को चार्ज कर सकते हैं। कंपनी क्लेम करता है कि इसमें आपको 1 साल पे आपको 15 मंथ का बैकअप मिलेगा। इसमें अच्छी बात है कि इसमें आपको 13 बिल्ट इन मल्टीमीडिया कीज मिलती हैं। इसमें स्पेशली आपको रुपीज सिंबल मिलता है। बात करते हैं कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो ओके है, ऐसा कोई ज़्यादा इशू नहीं है। लेकिन प्राइस के हिसाब से कंपनी को बिल्ड क्वालिटी को इम्प्रूव करना चाहिए, थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक देना चाहिए। ये कीबोर्ड अप टू 3 ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है। इसे आप मैक, विंडोज एंड एंड्रॉयड तीनों डिवाइस के साथ आप इसे ब्लूटूथ की हेल्प से आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में आपको ब्लूटूथ को स्विच करने के लिए आपको फंक्शन बटन प्लस BT1, BT2 या BT3 कीज का इस्तेमाल करना पड़ेगा आपको। इसमें आपको UV प्रिंटेड की कैप्स मिलती हैं। काफ़ी लंबे टाइम तक इस्तेमाल करने पर इसका जो वर्ड इसमें प्रिंटेड है वो मिटता नहीं है। ये है फुल साइज कीबोर्ड, 99 कीज के साथ आता है। इसमें आपको स्पेशली सीजर स्विचेस दिए हुए हैं, जिससे आप टाइपिंग करने के समय आपको काफ़ी कंफर्टेबल फील होगा। एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में आप आसानी से इसे ब्लूटूथ की हेल्प से कनेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।